हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम खांसी कफ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं घरेलू उपाय से। सर्दियों का मौसम शुरू हो रहा है। इस टाइम मौसम चेंज होने की वजह से हमें खांसी सर्दी जुकाम हो जाती है। ये जो नुस्खा है ये आपकी सर्दी को भी दूर करेगा, प्लस आपको जो खांसी हो रही होगी उसको भी दूर करेगा। ज़्यादा लंबे समय तक, जैसे कि मान लें 15 से 20 दिन तक अगर आपको खांसी लगातार बनी हुई है, आपने बहुत सारे घरेलू ट्रीटमेंट कर लिए हैं, लोकल डॉक्टर से दवाई भी ले ली है, तो आपको चेकअप कराना ज़रूरी है। लेकिन अगर नॉर्मल खांसी है, सर्दी है, तो आप इस घरेलू नुस्खे को ट्राई कर सकते हैं। चलिए फिर देखते हैं इस घरेलू नुस्खे को ट्राई करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दें। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमें ज़रूरत पड़ेगी काली मिर्च की। काली मिर्च जो हम मसालों के रूप में इस्तेमाल करते हैं, इसको आपने क्या करना है, पाउडर बना लेना है। इसको मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसका पाउडर सा बना लेना है। फिर इस पाउडर का यूज़ आपने करना है। मैं आपको यहाँ पे 2 रेमेडीज़ बताऊँगी। एक उन लोगों के लिए जो प्योरली वेजिटेरियन है, वो इसको इस्तेमाल करेंगे। दूसरी उन लोगों के लिए जो नॉन वेजिटेरियन हैं, जो एग वगैरह खा सकते हैं। देखिए, फर्स्ट रेमेडी, फर्स्टली हमने क्या करना है, इन काली मिर्च को हमने पाउडर बना लेना है। फिर इस पाउडर को जो वेजिटेरियन है उनके लिए, देखिए, इस पाउडर को आपने शहद के साथ मिक्स करके लेना है। रात को सोते समय भी ले सकते हैं या आप सुबह नाश्ते के बाद भी इसको ले सकते हैं। 2 टाइम भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप 1 चम्मच शहद ले रहे हैं तो उसमें आधा चम्मच इस काली मिर्च पाउडर को मिलाएंगे अच्छे से और फिर उसको ले लेंगे। सिंपल यूज़ है, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये हुआ वेजिटेरियंस के लिए। अब जो हमने जो पाउडर बनाया था, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो देखिए आपको क्या करना है। ये वही है, आपने काली मिर्च और शहद को मिक्स करना है और ले लेना है। देखिए, नॉन वेजिटेरियन के लिए एग लेना है। एग को आपने बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद वो जो काली मिर्च का पाउडर बनाया था हमने, उसको इसके ऊपर जैसे नमक डालते हैं ऐसे डाल देना है। आप चाहें तो उसके साथ नमक को भी मिक्स कर सकते हैं और उसको फिर आपने खा लेना है। ये रेमेडी आप रात को करेंगे तो ज़्यादा आपको इसका अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। दोनों ही आपकी जो आपको सर्दी हो रखी है, खांसी हो रखी है, शरीर ने ठंड को पकड़ लिया है, अंदर बोलते हैं शरीर के अंदर ठंड बैठ गई है, दोनों ही रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेंगी। एक बार आप इनको ट्राई कर कर ज़रूर देखिए। हम मिलते हैं हमारे एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, जिनमें हम किसी नई होम रेमेडी के बारे में बात कर रहे होंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। खुद का ख्याल रखें, खुद से प्यार करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।